सब्सक्राइब करें एक्साइटिंग व्लॉग्स को और बेल का ऑप्शन दबाएं लेटेस्ट व्लॉग सबसे पहले देखने के लिए। सो यू गाइस बैक टू अनदर व्लॉग और आज मैं आपको दिखाऊंगा ये दिवाली टॉय गन। फ्रेंड्स इसे पटाखा गन भी कहते हैं। फ्रेंड्स इसमें ये रिंग कैप्स डलती हैं। ये आपको 10 रुपीज़ की 9 मिलती हैं। फ्रेंड्स अब मैं आपको इसका टेस्ट करके दिखाता हूँ। फ्रेंड्स हमने निकाल लिया रिंग। फ्रेंड्स ये गन यहाँ से आगे से खुलती है। फ्रेंड्स ये गन आपको मार्केट में 50 रुपीज़ तक की मिल जाएगी। फ्रेंड्स ऐसे लगती है। फ्रेंड्स अब हम इसे बंद कर लेंगे। अब हम इसे बंद कर लेते हैं। इसे फोड़ते हैं। फ्रेंड्स इसका एक स्टाइल भी है। फ्रेंड्स आपको स्टाइल अच्छा लगा तो कमेंट में बताना। फ्रेंड्स आपको अच्छी लगी हो ये गन, फ्रेंड्स आप भी ये गन खरीद लेना। और आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर एंड कमेंट कीजिए। सो टिल देन